अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर। आज मैं आपको नेज़ल पॉलिप में जो ख़ारजी तौर पर नाक के अंदर दवाई डालने के लिए होम्योपैथिक की बेहतरीन ज़बरदस्त मेडिसन उसके बारे में बताऊंगा। पहले मैं एक वीडियो बना चुका हूँ नेज़ल पॉलिप पे, जो कि खाने वाली दवाई है, जिसे आप दिन में 2 या 3 दफ़ा पानी में मिला के ड्रॉप्स लेते हैं। और उससे जो है, एक तो नाक की बड़े हुए गदूद या नाक की हड्डी एक साइड पे है या दोनों साइड पे जो बढ़ रही है, दाईं तरफ वाले नथने में है या बाईं तरफ वाले नथने में, जो हड्डी बढ़ती हुई आपको नज़र आती है, उसको उसके साथ साथ सांस, जिसकी वजह से सांस लेने में भी दिक्कत होती है और छींकें भी आती हैं। छींकें सारा दिन भी आ सकती हैं या सुबह सुबह उठ के जब आप उठते हैं उस वक़्त भी छींकें आती हैं। तो ये नाक के बड़े हुए गदूद की वजह से या नाक की बड़ी हुई हड्डी की वजह से ऐसा होता है, जिसे आप नेज़ल पॉलिप कहते हैं। और इसके लिए मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक मैं नीचे दे दूँगा आपको। आज मैं आपको नाक के अंदर ड्रॉप्स डालने के लिए मेडिसिन बताऊंगा, जो आप खारजी तौर पे इस्तेमाल करेंगे या बैरूनी तौर पे इस्तेमाल करेंगे। खाने वाली दवाई भी खाएंगे और ये नाक के अंदर जिस नथने में नाक की हड्डी बढ़ रही है या जहाँ पे आपको महसूस हो रहा है कि नाक के गदूद बढ़ रहे हैं और आपको नज़र भी आ रहे हैं बाहर से देखने में, और जो है महसूस भी हो रहा है, नाक की शेप भी चेंज हो गई है, और जो है नाक एक तरफ को मुड़ता हुआ महसूस होता है इसमें, और छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं, एलर्जी हर वक्त रहती, नाक से पानी बहता है, और इतनी ज़्यादा एलर्जी है कि नाक के साथ साथ आँखों से भी पानी आना शुरू हो जाता है, और छींकों का अटैक जो है दिन में 1 दफ़ा या 2-3 दफ़ा होता है, और थोड़ी सी डस्ट या धुआं या मिट्टी बर्दाश्त नहीं होती, और सांस लेने में भी दिक्कत होती है, और नज़ले का जो अटैक है फ्लू का, वो बार बार होता है, और सर्दियों का सीज़न गुजारना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे प्रॉब्लम के लिए होम्योपैथिक में नेज़ल पॉलिप की जो मेडिसिन है वो बहुत ज़बरदस्त है, और उसके रिज़ल्ट बारहा देखे गए हैं। हत्ता कि मेरे पास अक्सर मरीज़ आए हैं जिनको 2 महीने में, 2.5 महीने में, 3 माह में या 1.5 माह में फ़ौरन अफाका हुआ है और उनका मसला हल हो गया है। ऐसे मरीज़ भी हैं जिनको नाक की हड्डी का ऑपरेशन एडवाइस कर दिया गया था और वो ऑपरेशन के लिए तैयार भी थे, मगर जब उन्होंने मेडिसिन यूज़ की है तो 15-20 दिनों में, 1 माह में उन्हें महसूस हुआ है कि उनकी जो बड़े हुए गदूद हैं या हड्डी बढ़ी हुई है वो पीछे की तरफ हो रही है और ठीक हो रही है, छींकों का आना बंद हो गया है, और जो है इसके साथ साथ जो नाक में ख़ारिश होती थी और नज़ला या फ्लू का अटैक बार बार होता था, वो भी ठीक हो गया है, और काफ़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो गए हैं। सांस की तंगी भी ठीक हो गई, सांस लेने में जो दिक्कत थी, दुश्वारी थी, वो भी आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो गई है। तो ये सारे प्रॉब्लम ठीक होना शुरू हो जाते हैं। फिर उसके साथ साथ जो ये जो हड्डी है नाक की बड़ी हुई या गदूद जिसको कह देते हैं, नेज़ल पॉलिप है, ये भी आहिस्ता आहिस्ता ठीक होना शुरू होता है और बिल्कुल ठीक हो जाता है, और ये नेज़ल पॉलिप ख़त्म हो जाता है और आप नॉर्मल हो जाते हैं। नाक की जो कंडीशन है वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाती है। अब इसमें जो है मेडिसिन का जो खाने वाली है वो इसके साथ ज़रूर आपने इस्तेमाल करनी है, और दोनों मेडिसिन इस्तेमाल करेंगे। जो खाने वाली है उसे भी लेंगे, और जो नाक के अंदर डालने वाला नेज़ल लोशन मैं आज बता रहा हूँ आपको, ये भी आप इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह ये मसला आपका 100% हल हो जाएगा। तो नेज़ल लोशन बनाने के लिए सबसे पहली मेडिसिन है अगैरिफिस। अगैरिफिस नट जो है ना,
ये मेडिसिन आप लेंगे मदर टिंचर में। अग्रेफिस नट कह लें या गैरीफिस नट कह लें, ये मदर टिंचर में आप लेंगे। मैं मेडिसिन का नाम जो है वो नीचे लिख दूंगा, तमाम मेडिसिन की डिटेल भी दे दूंगा। दूसरी मेडिसिन थूजा लेंगे मदर टिंचर में। तीसरी मेडिसिन हाइड्रास्टिस लेंगे मदर टिंचर में। ये तीनों आपने मेडिसिन लेनी है 10-10 ml। मैं दोबारा बता देता हूँ। अग्रेफिस नट जो है मदर टिंचर लेना है आपने 10 ml। थूजा मदर टिंचर लेना है 10 ml। हाइड्रास्टिस मदर टिंचर लेना है 10 ml। फिर इसके साथ आपने ग्लिसरीन लेनी है खालिस, बग़ैर किसी मिलावट वाली, जिसमें कोई केमिकल या लोशन वगैरह ना मिला हुआ हो या उसमें कोई खुशबू वगैरह ना मिली हो। वो ग्लिसरीन आपने लेनी है 30 ml। अब आपने इन तीनों को आपस में मिला लेना है और फिर उसके बाद आपने 20 दफ़ा अपने हाथ पे शीशी को, बोतल को थपकी देनी है। तो ये तमाम मेडिसिन मिक्सअप हो जाएंगी ग्लिसरीन के अंदर और इस तरह से आपके पास ये नेज़ल लोशन जो है तैयार हो जाएगा। अब आपने करना ये है कि ये जो है नाक के अंदर इसके आपने 4 से 5 कतरे डालने दिन में 3 दफ़ा। 4 या 5 कतरे सुबह को डालने, इसी तरह दोपहर को डालने, इसी तरह रात में डालने। जिस नाक की हड्डी बढ़ रही, जिस नथने की हड्डी बढ़ रही है और नेज़ल पॉलिप है जिस तरफ, अगर राइट साइड पे है तो आप इसको राइट साइड पे डाल लेंगे। अगर लेफ़्ट साइड पे है तो लेफ़्ट साइड पे आप इसके ड्रॉप्स डालेंगे। यानी 5 कतरे आप सुबह डाल लें, 5 दोपहर डाल लें और 5 रात में डाल लें। और इसके साथ जो नेज़ल पॉलिप वाली मेडिसिन है खाने वाली, वो ज़रूर इस्तेमाल करनी है। इसका जो फ़ायदा है मैं आपको बता देता हूँ। ये नाक की हड्डी के जो टेढ़ेपन है या जो नेज़ल पॉलिप है उसको फौरी ठीक करता है। नाक के गुदूद जो बढ़ जाते हैं उनको नॉर्मल करता है। और जो नाक के अंदर स्वेलिंग हो जाती है या एलर्जी होती है या बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, नाक अक्सर बंद रहता है। आपको एक और ज़रूरी बात ये भी बता दूं, अहम बात है बड़ी। आजकल सर्दी का मौसम शुरू हो गया है और काफ़ी नज़ला ज़ुकाम और फ्लू के पेशेंट्स आ रहे हैं मेरे पास भी। बहुत ज़्यादा आम हो रहा है नज़ला। तो जब नज़ले में नाक बंद हो, आप नज़ले की दवाई तो खा ही रहे होते हैं, उसके साथ ये लोशन भी ज़रूर नाक के अंदर डालें। आपका बंद नाक फौरी खुल जाएगा। और जो नाक बंद होने की वजह से दिक्कत और दुश्वारी होती है, सांस लेने में कम आपको परेशानी होती है और खींच खींच के सांस लेते हैं, नाक को बार बार साफ़ करते हैं, ये दुश्वारी भी आपकी ठीक हो जाएगी। और जो नाक के अंदर एलर्जी हो रही होती है जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा छींकें आ रही होती हैं और आप काफ़ी उस छींकों से परेशान हो रहे होते हैं, तो ये लोशन जब नाक के अंदर 4-5 कतरे डालेंगे, इंशाल्लाह पहली दफ़ा के डालने से ही जो नाक के ये है आपकी छींकें आना और नाक का बंद होना, ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये आप नज़ला ज़ुकाम में भी लोशन इस्तेमाल कर सकते हैं। बेहद मुफीद है और हर घर की ज़रूरत है। आप इसको अपने घर में इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह ज़बरदस्त इसके रिज़ल्ट है। एक दफ़ा बना के रख लें और फिर जब ज़रूरत महसूस हो किसी को भी आप इसको इस्तेमाल करवा सकते हैं। मैं दोबारा से बता देता हूँ। अग्रेफिस है, अग्रेफिस नट मदर टिंचर में लेंगे 10 ml। थूजा मदर टिंचर में लेंगे 10 ml और हाइड्रास्टिस मदर टिंचर लेंगे 10 ml और 30 ml यानी 30 ml आप ले लेंगे खालिस ग्लिसरीन। और इन सब को आपस में मिला के 20 दफ़ा हाथ पे तपकी देंगे तो ये नेज़ल लोशन जो है तैयार हो जाएगा। बंद नाक को खोलने के लिए, छींकों की कंडीशन को, एलर्जी को ख़त्म करने के लिए और नज़ला ज़ुकाम में इस्तेमाल कर सकते हैं। नेज़ल पॉलिप के लिए बेहद मुफीद है और बहुत ज़बरदस्त है और इसके रिज़ल्ट भी बहुत अच्छे हैं। आप नेज़ल पॉलिप में इसको जिस नाक के अंदर प्रॉब्लम है वहाँ इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपका ये मसला भी हल हो जाएगा। तो यही आपको बताना था। आज का प्रोग्राम आपको उम्मीद है अच्छा लगा होगा। बहुत सारी दुआओं के साथ मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर आपसे इजाज़त चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम।